या आप भी अपने घर के नल अभी भी एडजस्टेबल पाइप रेंचेस एक प्लम्बर को देख के आप भी यही सब इन चीजों से ट्राई कर रहे हैं। अब हम लाए हैं इसका एक पावरफुल टूल जो ऑलमोस्ट दिखता तो छोटा है बट इट्स वेरी यूजफुल। आपके फॉसेट्स हों, आपके नल हों, आपके पाइप्स हों, सभी चीजों को पकड़ने के बहुत काम आ रहे हैं। इसकी रबराइज्ड ग्रिप है जिसकी वजह से निशान नहीं पड़ेंगे, प्लस डिफरेंट साइज के जो नट्स हैं इसके ये वाले पार्ट से खुल जाएंगे, क्लॉ लग के खुल जाएंगे। प्राइम टूल्स एंड मशीनरी।